ये हमारे पास में अभी बोट के दो स्पीकर है, बोट 1200F, एक है रेड कलर, एक है ग्रीन कलर। चलो इसका साउंड टेस्ट करते हैं। ये हो गया चालू। ये भी हो गया चालू। अब ये TWS से दोनों ऑटो कनेक्ट हो जाएगा, बस देखते जाओ। नहीं हुआ। ये हो गया ऑटो कनेक्ट। अब आपको इसमें एक गाना प्ले करके सुनाता हूँ। अब इसका साउंड सुनते हैं, दोनों एक साथ बज रहा है।